أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہم کر رہے ہیں سیکنڈ ایئر کی سٹیٹسٹکس، چیپٹر نمبر 16 کے شارٹ کوسچن ہے، کوسچن نمبر 39 ہے. گیون اے بی اکویلنٹ ٹو 150، الفا بی اکویلنٹ ٹو 106، اے بیٹا اکویلنٹ ٹو 272، الفا بیٹا اکویلنٹ ٹو 30، این کی ویلیو گیون ہے. فائنڈ کرنا ہے آپ نے کوفیشنٹ آف ایسوسیشن. یہاں پہ آپ کے پاس یہ ساری ویلیوز گیون ہیں، فارمولا لگائیں گے کوفیشنٹ آف ایسوسیشن کا. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی اس چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں. اس چینل کو اپنے فرینڈز کے ساتھ، ٹیچرز کے ساتھ، اسٹوڈینٹس کے ساتھ، کلاس فیلوز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہر اس بندے تک یہ چینل پہنچ سکے جس کے لیے اسٹارٹ کیا گیا ہے. آپ دیکھیں کوفیشنٹ آف ایسوسیشن کا فارمولا ہے آپ کے پاس، کیو اکویلنٹ ٹو اے بی الفا بیٹا مائنس اے بیٹا انٹو الفا بی اوور اے بی انٹو الفا بیٹا پلس الفا پلس اے بیٹا انٹو الفا بی. اب یہاں پہ یہ ساری ویلیوز گیون ہیں، جہاں جہاں ویلیوز ہیں آپ پٹ کریں گے. اے بی کی ویلیو 150 ہے، الفا بی کی ویلیو 106 ہے، ٹھیک ہے. اے بیٹا کی ویلیو 272 ہے، الفا بیٹا کی ویلیو آپ کے پاس 1132 ہے. تو پٹ کریں گے فارمولے میں، یہ آپ کے پاس ویلیوز آ گئیں. 150 کو 1132 سے ملٹیپلائی کریں گے، 272 کو 106 سے ملٹیپلائی کریں گے. سملرلی نیچے بھی یہی کام کریں گے، آپ کے پاس آ جائے گا 169800 مائنس 28832. اوپر مائنس کر دینا ہے نیو ویلیوز کو، نیچے پلس کر دینا ہے، ٹھیک ہے. نیچے پلس ہے، اوپر مائنس ہے. اوپر مائنس کریں آپ کے پاس آ جائے گا 140968، نیچے ان دونوں ویلیوز کو پلس کریں آپ کے پاس آ جائے گا 198632. 140968 کو ڈیوائڈ کریں اس ویلیو پہ، آپ کے پاس آنسر آ جائے گا 0.71. نیکسٹ ہے کوسچن نمبر 40، آپ کے پاس ویلیوز گیون ہے، آپ نے فائنڈ دا کوفیشنٹ ایسوسیشن بٹوین اے اینڈ بی، اے اینڈ بی کے درمیان ایسوسیشن فائنڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے. آپ کے پاس اے اکویلنٹ ٹو 25 یہ ویلیو گیون ہے، اے بی آپ کے پاس 15 گیون ہے، ٹھیک ہے. الفا بیٹا آپ کے پاس 4 گیون ہے اور بی کی ویلیو آپ کے پاس 24 گیون ہے. یہ ٹیبل پیچھے میں نے آپ کو کمپلیٹ کرنا بتایا تھا، اس لیے یہاں پہ میں اتنی ڈیٹیل سے نہیں بتا رہی. اب دیکھیں ان دونوں کا آپ سم کریں تو آپ کے پاس یہ ویلیو آتی ہے، ٹھیک ہے. اگر اب آپ اس میں سے اس ویلیو کو مائنس کرتے ہیں، 25 میں سے 15 مائنس کرتے ہیں، آپ کے پاس 10 آ جائے گا. ان دونوں کا سم کرنے سے آپ کے پاس یہ آتا ہے، 10 اور 4 کو آپ ایڈ کر دیں تو آپ کے پاس آنسر آ جائے گا 14. اب 24 اور 14 کو آپ ایڈ کریں تو آپ کے پاس 38 آ جائے گا، ٹھیک ہے. 38 میں سے آپ 25 کو مائنس کریں تو آپ کے پاس 13 آ جاتا ہے. اب آپ کے پاس اگر آپ 13 میں سے 4 کو مائنس کر دیں تو آپ کے پاس آنسر 9 آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کے پاس یہ ٹیبل کریٹ ہو گیا. اب آپ نے کوفیشنٹ آف ایسوسیشن کا فارمولا لگانا ہے، یہ جو آپ کو کوسچن نمبر 39 میں بتایا ہے، ویلیوز پٹ کے سمپلیفیکیشن کی تو آنسر آ گیا -0.2. نیکسٹ ہے گیون ہے آپ کے پاس ویلیوز، فائنڈ دا کوفیشنٹ ایسوسیشن بٹوین اے اینڈ بی، آپ نے اے اور بی کے درمیان ایسوسیشن فائنڈ کرنی ہے. آپ یہ ٹیبل کریٹ کر لیں گے، کس طرح اے آپ کے پاس 100 گیون ہے، ٹھیک ہے. الفا آپ کے پاس 100 گیون ہے، بیٹا آپ کے پاس 80 گیون ہے کوسچن میں، یہ دیکھیں، اور الفا بیٹا آپ کے پاس 60 گیون ہے. ایک چیز آپ کو کلیئر کر دوں، جب آپ ان دونوں کا سم کرتے ہیں تو آپ کے پاس یہ ویلیو آتی ہے، ان دونوں کا سم کرتے ہیں تو آپ کے پاس یہ الفا آ جاتا ہے. ان دونوں کا یعنی کہ اس رو کا سم کرتے ہیں تو آپ کے پاس بیٹا آ جاتا ہے، بیٹا والی رو کا سم کرتے ہیں تو آپ کے پاس بیٹا آ جاتا ہے، ٹھیک ہے. آپ ان دونوں میں سے کسی ویلیو کا سم کر لیں گے، اس کا سم کر لیں گے، ویلیو آپ کے پاس آ جاتی ہے. اب دیکھیں ہم نے ان دونوں کا سم کیا، آپ کے پاس 200 آ گیا. اب ان دونوں کا سم کرنے سے 200 آتا ہے، تو 200 میں سے اگر آپ 80 مائنس کرتے ہیں آپ کے پاس 120 آ جائے گا، ٹھیک ہے. 100 میں سے آپ 60 مائنس کرتے ہیں تو آپ کے پاس 40 آ جائے گا، ٹھیک ہے. اب 120 میں سے 40 مائنس کر دیں تو آپ کے پاس 80 آ جائے گا. 100 میں سے آپ 80 کو مائنس کر دیں تو آپ کے پاس 20 آ جائے گا، یعنی کہ اس میں آپ کے پاس یہ ٹیبل کمپلیٹ ہو جائے گا. اس کے بعد کوفیشنٹ آف ایسوسیشن کا فارمولا لگایا ہے، ویلیوز پٹ کیا ہے، سمپلیفیکیشن کیا ہے، 0.71 آپ کے پاس آنسر آ گیا ہے. نیکسٹ ہے گیون کائی اسکیئر اکویلنٹ ٹو 20.178، ڈی ایف ہے، ڈگری آف فریڈم ہے 4، اینڈ الفا اکویلنٹ ٹو 0.01.
फाइंड द टेबल वैल्यू ऑफ काई स्क्वायर एंड मेक द स्टैटिकल डिसीजन। अब यहाँ पे देखिए काई स्क्वायर इक्विवेलेंट तो ये है, डिग्री ऑफ फ्रीडम आपके पास 4 गिवन है, अल्फा 0.01 गिवन है। आपने लिखना है काई स्क्वायर अल्फा वी, वी आपके पास डिग्री ऑफ फ्रीडम को वी कहते हैं, 4 आएगा ठीक है। काई स्क्वायर अल्फा आपके पास क्या है, यहाँ पे आपके पास देखिए अल्फा 0.01 है, आपने वो लिख देना है, डिग्री ऑफ फ्रीडम 4 है वो लिख देना है। अब आपने काई स्क्वायर के टेबल में इसकी वैल्यू देखनी है। अब ये आ गया हमारे पास काई स्क्वायर का टेबल। अब आपने वैल्यू कैसे देखनी है, हमारे पास अल्फा 0.01 तो ये आपने 0.01 देख लेना ठीक है, और ये हमारे पास है 4, डिग्री ऑफ फ्रीडम आपके पास गिवन है 4, तो आपने 4 वाली रो में यानी कि इस रो में ये वैल्यू देखनी है, 0.01 के नीचे 4 में आपने ये वाला कॉलम है ये वैल्यू देखनी है, तो आपके पास वैल्यू आ जाएंगी 13.277। तो यानी कि काई स्क्वायर 0.01 डिग्री ऑफ फ्रीडम में जब आप देखेंगे तो आपके पास आ जाएगा 13.277 ठीक है, तो ये आपके पास आ गया 13.277। अब यहाँ पे देखें काई स्क्वायर की वैल्यू आपके पास 20.178 गिवन है जो कि ग्रेटर देन है, ये जो काई स्क्वायर आपने देखा है इससे ग्रेटर देन है। अब यहाँ पे देखें ये वाला काई स्क्वायर ग्रेटर देन आ गया आपके पास इस काई स्क्वायर से ठीक है, तो आप कहेंगे हम रिजेक्ट कर रहे हैं हाइपोथेसिस को, ये ट्रू है ना, अगर तो ये वैल्यूज ट्रू आ जाए यानी कि आपने देखना है ये वैल्यू इस वैल्यू से ग्रेटर देन है ठीक है, ट्रू है, अगर हमारे पास ये चीज ट्रू आ जाए तो हम रिजेक्ट कर देते हैं नल हाइपोथेसिस को, और अगर ये हमारे पास ट्रू ना आए हमेशा हम इस काई स्क्वायर को पहले लिखते हैं इसको बाद में लिखते हैं, यानी कि आपके पास हमेशा आएगा आपके पास हम नल हाइपोथेसिस में हमेशा ये चीज लेते हैं ठीक है, काई स्क्वायर ग्रेटर देन काई स्क्वायर अल्फा की वैल्यू में देखते हैं ठीक है, हमेशा चीज लेते हैं, अगर तो ये चीज ट्रू आ जाए तो हम इसे रिजेक्ट कर देते हैं, और अगर ये चीज फॉल्स आ जाए तो हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं, ये सही आ रही है इसलिए हम रिजेक्ट कर देंगे नल हाइपोथेसिस को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43 गिवन है एफ ओ की वैल्यूज एफ ई की वैल्यूज, डिग्री ऑफ फ्रीडम 2 गिवन है, अल्फा आपके पास 0.05 गिवन है, फाइंड काई स्क्वायर एंड मेक द स्टैटिकल डिसीजन। आपने काई स्क्वायर खुद से बनाना है और स्टैटिकल डिसीजन लेना है। यहाँ पे देखें आपने एफ ओ की सारी वैल्यूज लिख ली है रेंज वाइज और एफ ई की सारी वैल्यूज रेंज वाइज लिख ली है, आपने आगे पीछे नहीं करनी, अगर आप आगे पीछे करेंगे एफ ओ या ई की वैल्यूज तो गलत हो जाएगा। फिर आपने क्या करना है एफ ओ की सारी वैल्यूज का सम किया, एफ ओ की सारी वैल्यूज को जब आप ऐड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 300, एफ ई की सारी वैल्यूज को ऐड करें आपके पास आंसर आ जाएगा 300। नेक्स्ट आपने क्या करना है एफ ओ की हर वैल्यू में से एफ ई को माइनस करना है, 30 में से 52.5 को माइनस किया -22.5 आ गया, इसमें से इसे आपने माइनस किया आपके पास 22.5 आ गया, इसे माइनस करेंगे 7.5 आ जाएगा, इसे माइनस करें -7.5 आ जाएगा, 75 में से 60 माइनस करें 15 आ जाएगा, 45 में से 60 माइनस करें -15 आ जाएगा। अब आपने इन सबका स्क्वायर लेना है ठीक है, 22.5 का स्क्वायर लिया और उसे डिवाइड कर देना है 52.5 पे, इस तरह से 22.5 का स्क्वायर लिया इसे डिवाइड कर दिया 52.5 पे, यानी कि एफ ओ माइनस एफ ई का स्क्वायर ओवर एफ ई निकालना है। सिमिलरली 22.5 का स्क्वायर लिया डिवाइड कर दिया 52.5 पे, आपके पास ये चीज आ गई, 7.5 का स्क्वायर लेके इस पे डिवाइड कर दें, 7.5 का स्क्वायर लेके इस पे डिवाइड कर दें आपके पास ये आ जाएगा, 15 का स्क्वायर लें 60 पे डिवाइड कर दें आपके पास 3.75 आ जाएगा। अब आपने इन सारी वैल्यूज का सम किया तो आपके पास आ गया काई स्क्वायर इक्विवेलेंट टू 29.786। ये जो काई स्क्वायर आपके पास आया है ये काई स्क्वायर वो है जो आप खुद से कैलकुलेट करते हैं, यानी कि इस काई स्क्वायर को आप पहले रखेंगे ठीक है, फिर आपने ग्रेटर देन चेक करना है काई स्क्वायर अल्फा डिग्री ऑफ फ्रीडम, डिग्री ऑफ फ्रीडम यहाँ पे क्या गिवन है देखिए, डिग्री ऑफ फ्रीडम 2 गिवन है यानी कि हमारे पास 2 आएगा ठीक है, और अल्फा हमारे पास क्या गिवन है 0.05। अब टेबल देखें, अब यहाँ पे देखें 0.05 आपके पास कहाँ है, 0.05 आपके पास ये आ रहा है और 2 आपके पास ये आ रहा है, यानी कि आपने ये वैल्यू देखनी है 5.991 आ जाएगी आपके पास वैल्यू। इस तरह आप लिखेंगे काई स्क्वायर अल्फा बी इक्विवेलेंट टू
अल्फा की वैल्यू 0.05 है, 2 में देखा 5.991 आ गया। अब आपने इसके साथ कंपेयर करना है, ये वैल्यू ग्रेटर देन है इससे, ठीक है, ट्रू है। यहाँ पे आप लिखेंगे ग्रेटर देन है, काइस्कर की वैल्यू ग्रेटर देन है, इस वैल्यू से सो वही रिजेक्ट नल हाइपोथेसिस एच नॉट, सो हम एच नॉट को जो है वो रिजेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट है आपके पास क्वेश्चन नंबर 44, इफ द रिस्पेक्टिव वैल्यू ऑफ एफ ओ माइनस एफ ई का स्क्वायर ओवर एफ ई, यानी कि इसकी कैलकुलेट करके देती है वैल्यूज, और उसकी वैल्यूज आपके पास ये आई है, आपने क्या करना है काइस्कर फाइंड करना है। मैंने आपको पीछे भी बताया था जब हमने ये सारी वैल्यूज निकाल ली थी तो हमने इनका सम किया था, यानी कि आपने इन सारी वैल्यूज को ऐड कर लेना है। देखिए समेशन निकाल लेना है, इन सारी वैल्यूज को ऐड किया, काइस्कर आपके पास आ गया 14.68 से, यानी कि काइस्कर इक्विवेलेंट टू दिस आ जाएगा, और बस इतना सा ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर 45 है, एफ ओ की बना है एफ ई, एफ ओ एफ ई फाइंड करना है आपने एफ ओ माइनस एफ ई माइनस 0.5 का स्क्वायर ओवर एफ ई। यहाँ पे आपने एफ ओ माइनस एफ ई माइनस 0.5 का स्क्वायर ओवर एफ ई निकाल लिया, काइस्कर का फॉर्मूला होता है सम करते हैं। अब देखें सबसे पहले हम एफ ओ रखेंगे 25, एफ ई रखेंगे 15, इसमें इस तरह से वैल्यूज रखी, नीचे एफ ई है, एफ ई आ जाएगा। अब ये समीशन है, हम प्लस करेंगे, प्लस साइन आ गया। अब देखिए दूसरी वैल्यू इसके 35 है, ये 45 है, एफ ओ की जगह 35 रखेंगे, एफ ई की जगह 45 रखेंगे, एफ ई की जगह 45 रखेंगे, इस तरह से बाकी वैल्यू वैसे ही आ जाएंगी। अब ये मोड है, 25 में से 15 को माइनस करें, ठीक है, उसमें से 0.5 को माइनस करें, उसका स्क्वायर ले, डिवाइड कर दें 15 पे, आंसर आ जाएगा 6.02। 35 में से 45 को माइनस करें, यह आएगा -10, लेकिन मोड की वजह से ये +10 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मोड जो होता है वो नेगेटिव साइन को खत्म कर देता है, तो 10 आ जाएगा, 10 में से 0.5 को माइनस करें 9.5 आ जाएगा, उसका स्क्वायर लें, जो भी आंसर आए 45 पे डिवाइड कर दें, आंसर आपके पास आ जाएगा 2.01, इन दोनों को ऐड करें और आंसर आपके पास 8.03 आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, इफ द रिस्पेक्टिव वैल्यूज एफ ओ की वैल्यूज गिवन है, एफ ई की वैल्यूज गिवन है, फाइंड करना है हमने काइस्कर, कॉलम बना लिया, एफ ओ की सारी वैल्यूज लिख ली, एफ ई की सारी वैल्यूज लिख ली, एफ ओ की सारी वैल्यूज का आपने सम करना है, 245 आ गया, एफ ई की इन सारी वैल्यूज का आपने सम किया तो 245 आ गया। अब आपने काइस्कर का फॉर्मूला लगाना है, फॉर्मूला लगाया, एफ ओ में से माइनस किया, 21 में से इसे माइनस किया, 10.31 आ गया, इसे माइनस किया, 38 में से 27.69 को माइनस किया, 10.31 आ गया, 32 में से माइनस किया 32.37 को, ये वैल्यू आ गई, 29 में से माइनस किया इसे, ये वैल्यू आ गई। इसमें आप इस सारी रो में से इसे माइनस करते जाए, आपके पास ये कॉलम जनरेट हो जाएगा, सम करेंगे तो वो जीरो आएगा। अब आपने क्या करना है, 10.31 का स्क्वायर लेके डिवाइड कर देना है 31.31 पे, आंसर आपके पास आ जाएगा 3.39। फिर 10.31 का स्क्वायर लें, डिवाइड करें 27.69 पे, आंसर आ जाएगा 3.84। सिमिलरली इसका स्क्वायर लें, डिवाइड करें 32.37 पे, यानी कि हमने इस वाली वैल्यू का स्क्वायर लेके इस वाले कॉलम पे डिवाइड करते जाना है, ये सारा कॉलम आपके पास जनरेट हो जाएगा। फिर हमने इस सारे कॉलम का सम करना है, 3.39 प्लस 3.84 प्लस 00 प्लस 0.41 प्लस 0.46 प्लस 1.46 प्लस 1.65, इन पूरे कॉलम का सम करें, आंसर आपके पास आ जाएगा 11.21। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, पिछले क्वेश्चन में आपने कंपेयर इसलिए नहीं किया क्योंकि उन्होंने हमें कंपेयर करने के लिए नहीं कहा हुआ, उन्होंने अल्फा और डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू नहीं दी हुई थी, इसलिए हम अगले क्वेश्चन पे आ गए हैं। गिवन द पेयर ऑफ रैंक, आपके पास वैल्यूज गिवन है, फाइंड करना है सिग्मा डी स्क्वायर। एक चीज आपने याद रखनी है, जो पहली वैल्यू है ये एक्स की है, दूसरी वाई की है, सिमिलरली इसमें ये एक्स की वैल्यूज है, ये वाई की है, यानी कि पहली वैल्यू एक्स की होती है, दूसरी वाई की। इसमें जितनी वैल्यूज हैं ये एक्स की है, 5x का है, 6x का है, ठीक है, 3x की वैल्यू है। आपने इस तरह कॉलम बना लेने हैं, एक्स की वैल्यूज ऊपर लिख लेनी है, वाई की वैल्यूज नीचे लिख लेनी है, उसके बाद आपने डी निकालना है, ठीक है, तो एक्स की हर वैल्यू में से आपने वाई की वैल्यू को माइनस करते जाना है, 4 में से 2 माइनस करें, आंसर आपके पास 2 आ जाएगा, 1 में से 3 माइनस करें, -2 आंसर आ गया, 2 में से 1 को माइनस किया, 1 आंसर आ गया, 5 में से 6 को माइनस किया -1, 6 में से 5 को माइनस किया 1, 3 में से 4 को माइनस किया -1, इन सब का सम कर लिया, सिग्मा डी आ गया। अब आपने सिग्मा डी स्क्वायर निकालना है, ये डी था,
डी इक्वेलेंट टू एक्स माइनस वाई लिखेंगे, अब आपने इन वैल्यूज का स्क्वायर ले लेना है। 2 का स्क्वायर 4, माइनस 2 का स्क्वायर 4 लिया, 1 का स्क्वायर 1 आ गया, माइनस 1 का स्क्वायर 1, 1 का स्क्वायर 1, यानी कि डी की सारी वैल्यूज का स्क्वायर ले लिया तो ये आ गया। इन सारी वैल्यूज का सम क्या है, सिग्मा डी स्क्वायर आपके पास इक्वेलेंट टू आ गया 12 के, सिग्मा डी स्क्वायर ही आपने यहाँ पे निकालना था। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियोस में लगता है कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो काइंडली यूट्यूब के ऑप्शन होता है सेटिंग में, वीडियो को स्लो कर लिया करें। इसके अलावा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, टीचर्स के साथ जरूर शेयर करें, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें इस वीडियो को, और मुझे कमेंट में जरूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी तब भी मुझे कमेंट जरूर करें, और अगर आपको बुरी लगती है तब भी मुझे कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48, सिग्मा डी स्क्वायर गिवन है, एन गिवन है, फाइंड आपने करना है वैल्यू ऑफ आर एस। आर एस का फॉर्मूला होता है 1-6 सिग्मा डी स्क्वायर ओवर एन इंटू एन स्क्वायर माइनस 1। वैल्यूज गिवन है, डी स्क्वायर की जगह इसकी वैल्यू पुट करें, एन की जगह 11 पुट करें, 1-, हेजिटिस आ गया, वैल्यूज पुट की, 6 और 440 से मल्टीप्लाई करें, यहाँ पे 11 था, 11 का स्क्वायर लेके 121 लिख लिया मैंने, 121 में से 1 को माइनस करें 120 आ जाएगा, 6 को 440 से मल्टीप्लाई किया 2640 आ गया, 120 को 11 से मल्टीप्लाई किया 1320 आ गया। इसको इस पर डिवाइड करके 1 में से माइनस कर दें, आपके पास आंसर आ जाएगा -1। नेक्स्ट है सिग्मा डी स्क्वायर गिवन है, एन गिवन है, फाइंड द कोफिशिएंट ऑफ रैंक ऑफ कोरिलेशन। ठीक है, रैंक ऑफ कोरिलेशन फाइंड करनी है, रैंक ऑफ कोरिलेशन का यही फॉर्मूला है। ठीक है, इसे आर एस भी कहते हैं, आपने सेम यही फॉर्मूला लगाना है। फॉर्मूला लगाया, वैल्यूज पुट की, सिंप्लीफिकेशन की, आंसर आ गया 0.4। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 50, द कोफिशिएंट ऑफ रैंक कोरिलेशन ऑफ मार्क्स ऑब्टेन्ड 8 स्टूडेंट, एन आपके पास 8 है, इन टू सब्जेक्ट वाज फाउंड टू बी 0.25। अब यहाँ पे रैंक ऑफ कोरिलेशन गिवन है, यानी कि आर एस गिवन है 0.25। फाइंड करना आपने सिग्मा डी स्क्वायर, आर एस का फॉर्मूला लिखा, अब आर एस यहाँ पे है 0.25 और एन आपके पास गिवन है 8, पुट किया, एन का स्क्वायर है, 8 का स्क्वायर लेंगे 64 आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आप, ये चीज यहाँ पे जो है माइनस हो रही है, दूसरी साइड पे जाके प्लस हो जाएगी, 0.25 एज इट इज आ गया, 1 भी एज इट इज आ गया, 6 सिग्मा डी स्क्वायर भी एज इट इज आ गया, 64 में से 1 को माइनस करें 63 आ जाता है, 63 को 8 से मल्टीप्लाई किया 504 आ गया। अब यहाँ पे देखिए, ये चीज यहाँ माइनस थी, वहां जाके प्लस हो जाएगी, और वो प्लस थी यहाँ के माइनस हो गई। ठीक है, तो आपके पास आ जाएगा 6 सिग्मा डी स्क्वायर ओवर 504 इक्वेलेंट टू 1-0.25, 1 में से माइनस करें 0.25 को, इक्वेलेंट टू 0.75 आ जाता है। अब ये 504 यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा इस तरह से, आपके पास आ जाएगा 6 सिग्मा डी स्क्वायर इक्वेलेंट टू 0.75 इंटू 504, और 6 यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था, ये देखें 6 यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड जाके डिवाइड हो जाएगा, तो सिग्मा डी स्क्वायर ये चीज आ जाएगी। अब 504 को 0.75 से मल्टीप्लाई करें, डिवाइड करें 6 पे, आंसर आपके पास आ जाएगा 63, यानी कि सिग्मा डी स्क्वायर आ गया 63। मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, इसे अपने फ्रेंड्स के साथ, क्लास फेलोज के साथ, टीचर्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।